सभी को जय हिंद। अगर आपका रनिंग करते समय सांस फूलता है या आप थोड़ा सा रनिंग करते हैं और आपकी सांस बहुत गहराई से फूल जाती है तो आपको क्या करना है, मैं आपको बताऊंगा आपको क्या करना है। तो मैं आपको एक टिप्स बताऊंगा जो आपको डेली करनी है। जो अनुलोम विलोम एक्सरसाइज जो आपको ऊपर देख रहे हैं, ये एक्सरसाइज को आपको डेली करनी है। कब करनी है? जब आपका वर्कआउट कंप्लीट हो जाता है, स्ट्रेचिंग वगैरह कर लेते हैं, कूल डाउन कर लेते हैं, तब आप इसे कीजिए। ठीक है, अगर आप इस एक्सरसाइज को करते हैं तो 100% गारंटी लेता हूं कि आपको कुछ दिनों में सांस की प्रॉब्लम दूर होगी। और साथ में आपको वर्कआउट भी करना है, सिर्फ अनुलोम विलोम करने से आपकी सांस की प्रॉब्लम दूर नहीं होगी। ये एक प्रोसेस है, ये एक उसकी एक्सरसाइज है जिससे आपकी सांस मतलब लेने की प्रोसेस को ठीक करता है। ठीक है, तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर करना।